हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आदर्श तिवारी और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कैसे हम एक लाइट सेंसिंग अलार्म बनाएंगे। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं हमें क्या चीज़ें चाहिए। सबसे पहले हमें एक सोल्डिंग आयरन चाहिए, एक बैटरी चाहिए, एक बजर चाहिए और एक एलडीआर। जैसा आप जानते हैं एलडीआर के बारे में, एलडीआर को कहते हैं लाइट डिपेंडिंग रेजिस्टेंस। ये एक एलईडी की तरह दिखता है, इसमें 2 टर्मिनल्स होते हैं। ये जब भी इस पर लाइट पड़ती है तो इसका रेजिस्टेंस ख़त्म हो जाता है, इसलिए हम इसे यहाँ पे यूज़ करेंगे। इसका नाम है एलडीआर। चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम अपने बजर और बैटरी को कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास एक बैटरी है, रिचार्जेबल बैटरी हमने ली यहाँ पे। तो इसमें आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे एक पॉजिटिव टर्मिनल है और एक नेगेटिव टर्मिनल है। तो आइए तो हम अपने जो बजर है उसके पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल से बैटरी को जोड़ते हैं। तो यहाँ पे हम अपनी बैटरी को यहाँ पर जोड़ेंगे। यहाँ पे हमने पॉजिटिव वायर को जोड़ दिया है। अब हम नेगेटिव वायर को जोड़ते हैं। तो यहाँ पे हम नेगेटिव वायर को भी जोड़ लेंगे। अब हम यहाँ पे पहले तो जो हमने एलडीआर लिया था उस एलडीआर के नेगेटिव टर्मिनल को, मतलब कि ब्लैक वाले टर्मिनल को, हम इस अपने बजर के ब्लैक वाले टर्मिनल से जोड़ देंगे। अब हम इसमें जो हमारे एलडीआर का पॉजिटिव टर्मिनल है यानी रेड वाला, इसको हम बैटरी के पॉजिटिव से जोड़ देते हैं। यहाँ पे हमने इसको जोड़ दिया है। अब हमने जो ये हमारा पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल का इसको जोड़ दिया है और ये हमारा सर्किट कुछ इस तरह से दिखने लगता है। तो ये जो हमारा एलडीआर है, चलिए अब इसे हम अच्छे से फिक्स कर लेते हैं। ये जो हमारा एलडीआर है, जब इस पर लाइट पड़ती है तो ये काम करता है। जैसे ये अभी कोई भी साउंड नहीं कर रहा, बट जैसे ही मैं इस पर कोई लाइट डालता हूँ, जैसा कि यहाँ पे मैं इस पर लाइट रिफ्लेक्ट करता हूँ अगर, तो ये जो हमारा बजर है ये आवाज़ करने लगेगा। और जैसे हम यहाँ पे लाइट हटा ले रहे हैं तो हमारा बजर आवाज़ करना बंद कर देता है। अब हम इसके यूज़ को जानते हैं। जैसे कि हमारे यहाँ चोरियाँ बहुत होती हैं, तो ये जो हमारा सिस्टम है इसे हम जैसे अपने जो लॉकर्स हैं उसमें अगर सेटअप कर देते हैं, तो अगर कोई भी चोरी करने के लिए उसे ओपन करता है तो अगर उसमें लाइट का सोर्स कोई जाता है तो ये जो हमारा अलार्म है ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाएगा, जिससे हम ये जान जाएंगे कि कोई हमारे लॉकर को खोलने की कोशिश कर रहा है। तो ये था कि कैसे हम अपने लाइट सेंसिटिव अलार्म को, लाइट डिटेक्टिंग अलार्म को बनाएंगे। तो दोस्तों अब आप इसे ट्राई कीजिए। थैंक यू।